मौसम में हो रहे लगातार परिवर्तन के चलते लोग खांसी, जुकाम, छाती के इन्फेक्शन आदि से पीड़ित हो रहे हैं और अस्पतालों में पहुंच रहे हैं। सिरमौर जिला में भी काफी संख्या में लोग खांसी जुकाम को लेकर आयुर्वेदिक अस्पतालों का रुख कर रहे हैं। आयुर्वेद के अनुसार इस समय का सीजन पित्त कफ में वृद्धि करता है। ऐसे में यदि लोग खान पान से परहेज करें तो इन बीमारियों से घरेलू उपायों से भी छुटकारा पाया जा सकता है। सहायक आयुर्वेदिक अधिकारी नाहन डॉक्टर जयदीप ने बताया कि ये समय बहुत ही संवेदनशील होता है, क्योंकि सर्दी के बाद एकदम मौसम बदलता है। ऐसे में गर्म पानी पिए, शीतल पदार्थों जैसे आइसक्रीम, जंक फूड से दूर रहें और नियमित तौर पर व्यायाम करें तो इनसे छुटकारा पाया जा सकता है। आयुर्वेद मतानुसार आजकल जिन व्याधियों का सभी हम देख रहे हैं सिनेरियो चल रहा है, बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम है, ये चीज़ें हो रही हैं। तो जैसे अप्रैल का सीज़न चला है तो इस समय कफ दोष की वृद्धि होती है। जो हमने सर्दियों में मीठा, घी इत्यादि अधिक सेवन किया है, गुड़, चना, ये सब हम लोग ज़्यादा लेते हैं, तिल, अलसी, इन चीज़ों को ज़्यादा लेते हैं। उससे सर्दियों के मौसम में वो अग्नि उसको डाइजेस्ट करती है और वो हमारे शरीर में कफ को बढ़ाती है। दूध इत्यादि नहीं लेंगे। दूध लेना भी हो तो हल्दी और मग पिपली या काली मिर्च डाल के थोड़ा बहुत ले सकते हैं। इसके अलावा शीतल जल, ठंडा पानी बिल्कुल आप अवॉइड करेंगे। कोसा पानी थोड़ा बहुत ले सकते हैं, वो ठीक है। केले के फल को अवॉइड करेंगे आप इस समय। और जो भी ठंडी चीज़ें, विशेष रूप से आइसक्रीम, खोए से बनी मिठाइयाँ और इसके अतिरिक्त घी में तली हुई चीज़ें, भुने हुए पदार्थ, जो घी में तली हुई चीज़ें हैं वो बिल्कुल बंद रखेंगे। बाहर का फास्ट फूड, ये चीज़ें क्योंकि देख रहे हैं कि जितना भी लोग इसका सेवन कर रहे हैं उतने ज़्यादा बीमार हुए जा रहे हैं। तो हमें ज़्यादातर कोशिश करनी है। परवल की सब्ज़ी बहुत अच्छी है, पटोल बहुत अच्छा है, इस समय डाइजेस्ट भी अच्छे से होगा, लाइट रहता है और कफ को काटता है। तो ये चीज़ें हमें ज़्यादा सेवन करनी है। इसके अतिरिक्त और जो भी चीज़ें शीतल, विशेष रूप से आइसक्रीम्स का आप अवॉइड करेंगे। मौसम में हो रहे लगातार परिवर्तन के चलते लोग खांसी, जुकाम, छाती के इन्फेक्शन आदि से पीड़ित हो रहे हैं और अस्पतालों में पहुंच रहे हैं। सिरमौर जिला में भी काफी संख्या में लोग खांसी जुकाम को लेकर आयुर्वेदिक अस्पतालों का रुख कर रहे हैं। आयुर्वेद के अनुसार इस समय का सीजन पित्त कफ में वृद्धि करता है। ऐसे में यदि लोग खान पान से परहेज करें तो इन बीमारियों से घरेलू उपायों से भी छुटकारा पाया जा सकता है। सहायक आयुर्वेदिक अधिकारी नाहन डॉक्टर जयदीप ने बताया कि ये समय बहुत ही संवेदनशील होता है, क्योंकि सर्दी के बाद एकदम मौसम बदलता है। ऐसे में गर्म पानी पिए, शीतल पदार्थों जैसे आइसक्रीम, जंक फूड से दूर रहें और नियमित तौर पर व्यायाम करें तो इनसे छुटकारा पाया जा सकता है। आयुर्वेद मतानुसार आजकल जिन व्याधियों का सभी हम देख रहे हैं सिनेरियो चल रहा है, बहुत ज़्यादा खांसी जुकाम है, ये चीज़ें हो रही हैं। तो जैसे अप्रैल का सीज़न चला है तो इस समय कफ दोष की वृद्धि होती है। जो हमने सर्दियों में मीठा, घी इत्यादि अधिक सेवन किया है, गुड़, चना, ये सब हम लोग ज़्यादा लेते हैं, तिल, अलसी, इन चीज़ों को ज़्यादा लेते हैं। उससे सर्दियों के मौसम में वो अग्नि उसको डाइजेस्ट करती है और वो हमारे शरीर में कफ को बढ़ाती है। दूध इत्यादि नहीं लेंगे। दूध लेना भी हो तो हल्दी और मग पिपली या काली मिर्च डाल के थोड़ा बहुत ले सकते हैं। इसके अलावा शीतल जल, ठंडा पानी बिल्कुल आप अवॉइड करेंगे। कोसा पानी थोड़ा बहुत ले सकते हैं, वो ठीक है। केले के फल को अवॉइड करेंगे आप इस समय। और जो भी ठंडी चीज़ें, विशेष रूप से आइसक्रीम, खोए से बनी मिठाइयाँ और इसके अतिरिक्त घी में तली हुई चीज़ें, भुने हुए पदार्थ, जो घी में तली हुई चीज़ें हैं वो बिल्कुल बंद रखेंगे। बाहर का फास्ट फूड, ये चीज़ें क्योंकि देख रहे हैं कि जितना भी लोग इसका सेवन कर रहे हैं उतने ज़्यादा बीमार हुए जा रहे हैं। तो हमें ज़्यादातर कोशिश करनी है। परवल की सब्ज़ी बहुत अच्छी है, पटोल बहुत अच्छा है, इस समय डाइजेस्ट भी अच्छे से होगा, लाइट रहता है और कफ को काटता है। तो ये चीज़ें हमें ज़्यादा सेवन करनी है। इसके अतिरिक्त और जो भी चीज़ें शीतल, विशेष रूप से आइसक्रीम्स का आप अवॉइड करेंगे। नाहन से जितेंद्र ठाकुर की रिपोर्ट, AMI न्यूज़ हिमाचल। Affiliated to CBSE New Delhi, it endeavors to fasten and develop in children the habit to think clearly and independently and the capacity to express themselves effectively. Come with me where dreams are born and time is never planned. The school aims at providing the quality education and strives to meet the challenging needs of providing comprehensive education to develop the various aspects of a child's personality. Our aim is to impart quality education on most modern lines.
to provide most congenial environment to all-round development of children and arouse in them the keen thirst of knowledge and learning. Emphasis is also laid on character building, self-discipline and development of creative and social facilities, curricular and co-curricular activities that the children are encouraged to take up. Sports game. The school does not believe in making decision for the child, but teaches the child make his own decision. Yoga, sparkle of life. Greenland Public School, Kandrodi Road, Surajpur near Damtal, Tehsil Indora, District Kangra, Himachal Pradesh. Spread over 18 acres of land, a child's dreamland with colorful, attractive and well-concepted surroundings. Montessori Cambridge School Pathankot is a co-educational senior secondary school with day boarding and hostel facility. CBSE affiliated school has classes from pre-nursery to class 12 with all 3 streams. Montessori wing is designed with rich learning material and scope for creative activities. Content of curriculum is carefully examined and delivered. Less able pupils in particular are motivated. All-round personality of a child is developed through smart classes, well-equipped labs and library. Extracurricular activities, competitions, stage, playfield and excursions. Activities at NCS are fun with purpose. Admission open from pre-nursery to class 11. A school that understands children. Montessori Cambridge School, Pathankot. कहीं सुना है रिटेल की दुकान पर होलसेल का दाम? जी हाँ, नव्या लेकर आया है डिजाइनर सूट्स, कुर्तीज और फैब्रिक्स। सबसे सस्ता, सबसे अच्छा, डिफेंस रोड, ममून, पठानकोट। कॉन्टैक्ट 96141 96141।